प्रदेश सरकार के कद्दावर कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा एक बार फिर से विधानसभा में सुनाई नहीं देंगे। जी हां, किरोड़ी लाल मीणा ने विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी से मुलाकात करके विधानसभा सत्र में शामिल नहीं होने की जानकारी दी है। आपको बता दें कि पिछले विधानसभा सत्र के दौरान भी किरोड़ी लाल मीणा पूरे समय विधानसभा नहीं आए थे, तो वहीं अब बजट सत्र में भी किरोड़ी लाल मीणा की आवाज विधानसभा में सुनाई नहीं देगी। ऐसे में लंबे समय से भजनलाल सरकार से नाराज दिख रहे कैबिनेट मंत्री किरोड़ी लाल मीणा की बगावती सुर एक बार फिर से साफ नजर आने लगे हैं। ऐसे में अब देखना होगा कि जहां वो एक बार फिर से अपने मंत्री पद से इस्तीफा देने के संकेत दे चुके हैं, वहीं आने वाले समय में कौन सा गुल खिलाएंगे ये भी वक्त ही बताएगा।